मेरा नाम है टिंकू धीमान। जैसे कि आप मेरी वीडियो देखते हो, अपने पास गाड़ी आई है ये वैगनार। गाड़ी की बेल्ट देखो ही क्रैक हो गई है। कई सालों से मतलब यही बेल्ट चल रही थी गाड़ी की साथ की। तो ये बेल्ट अगर कैमरे में मैं दिखाता हूँ आपको, बीच में जो फट गई है, ये आ नहीं रही। मैं अभी बेल्ट उतार के आपको दिखाऊँगा। तो गाड़ी में आवाज़ आ रही थी इस चीज़ की। तो बने रहिए वीडियो में, एंड तक दिखाऊंगा मैं आपको कि इसमें क्या प्रॉब्लम आती है बेल्ट में, सारा डिटेल में। इसमें 2 बेल्टें होती हैं। वैगनार है ये, ओल्ड मॉडल 2018 मॉडल के सीरीज इंजन। आजकल जैसे न्यू मॉडल भी आ रही है जो 23, 24 मॉडल, 25 मॉडल, उनमें भी 2 ही बेल्टें हैं, एक कंप्रेसर वाली और एक अल्टरनेटर वाली बेल्ट। 2 बेल्टें ही आती हैं ज़्यादातर गाड़ियों में, और इसमें भी 2 बेल्ट हैं। और पहले इसको हम कंप्रेसर वाली बेल्ट को उतारेंगे, उसके बाद अल्टरनेटर वाली बेल्ट होती है। सबसे ज़्यादा अल्टरनेटर वाली बेल्ट ख़राब होती है, तो हम अल्टरनेटर वाली बेल्ट को उतार रहे हैं। अल्टरनेटर की बेल्ट उतारने के लिए कंप्रेसर वाली बेल्ट उतारनी पड़ती है हमें। तो पहले हम कंप्रेसर वाली बेल्ट उतार रहे हैं, उसके बाद अल्टरनेटर की बेल्ट उतारेंगे। जैसे देख सकते हैं यहाँ रजिस्टर लगे हुए हैं। पहला कंप्रेसर वाली उतरेगी बेल्ट, उसके बाद वो उतरती है। खराब भी वही होंगी है अल्टरनेटर वाली, ये नहीं है नहीं खराब होती। एसी चल रहा था कि नहीं? एसी चल रहा था। भी देखो, वैसे तो होगी पुरानी बेल्ट, पर क्रैक नहीं आया इसमें, हल्का हल्का आ रहा, एने नहीं है पर ना उसमें होने हैं। पर घर बार क्या, मुंडा तो बाहर ही रहता है। नहीं है, बंदा बैठा हुआ मिलिया हुआ है। हाँ बस थोड़ा चलो फॉर्मेलिटी जी हो जानी है। और बाकी थोड़ा साल 6 महीने में रुक के कर लियो। हाँ टाइम मंगेंगे टाइम साल का, इतना ही काली नहीं उतारनी अपने। मानो कितनी काली है, क्योंकि साला कुछ नहीं पता होंगे। हाँ साल का टाइम थोड़ा मंगेंगे। साल 6 महीने ला लो, साल भी 6 महीने थोड़ा बहुत देख करना पैना। मान लो कुछ मंग नहीं रहे, तंग नहीं रहे, वो बात ना अलग फिर भी। है। हाँ ये मुंडा तो ठीक होवे, जो पैसा पैसा नहीं ना हर एक चीज़ होंगी है। हाँ मिल वर्त का पता लगो, मिल वर्त के। हाँ नाले वो बहुत पीछा पवादी डाला हुई, मैंने बाहर भेज दो, बाहर भेज दो। ठीक है, चली तेरी रब ने सुनी ली, सोनी ਲਈ है, होर क्या यही कह सकते हैं। रिश्ता आ गया। ठीक है करना। ये देखो ये बेल्ट, दोनों बेल्ट का फर्क। ये बेल्ट बोदी हो गई है और हार्ड भी हो गई है। देखो टूट रही है बेल्ट, ये क्रैक होगी। देखो इधर से भी क्रैक हो रही है। हार्ड होने के कारण ये टूट जाती है। जैसे आपने गाड़ी नई ली होगी 2016 में या 18 में, आज तक चेंज नहीं हुई है, तो ये बेल्ट हार्ड हो जाती है। और ये देखो नई बेल्ट है, ये टूट रही है। इसी कारण अगर आपने अपनी बेल्ट नहीं चेंज करवाई है गाड़ी की, तो चेंज करवा ले। 2 बेल्टें होती हैं, अल्टरनेटर की और कंप्रेसर की। दोनों में से अगर अल्टरनेटर वाली मेन बेल्ट है, ये छोटे वाली बड़ी बेल्ट होती है, ये मेन बेल्ट होती है, टूट गई तो गाड़ी बंद हो जाएगी 10 किलोमीटर बाद। लो जी डल गई बेल्टें, अब करेंगे गड्डी स्टार्ट।